हेलो टू ऑल पिजन लवर्स, मैं पिजन टिप्स सुभाषिश चैन से। मैं सुभाषिश कोलकाता से। तो कुछ दिन मैं काम पे बिजी रहने की वजह से वीडियो नहीं बना पा रहा था, और अभी बारिश का सीज़न चल रहा है, बारिश भी हो रहा है। मतलब जब मैं घर आ रहा हूँ सोच रहा हूँ कि वीडियो बनाऊँ तो बारिश शुरू हो रहा है, इसी वजह से वीडियो नहीं बन पा रहा है। और मैं तो छत पे ही वीडियोस बनाता हूँ। तो ये वीडियो थोड़ा इमरजेंसी में बना रहा हूँ क्योंकि वेदर मौसम बहुत ख़राब है। कुछ दिनों से बहुत सारे मेरे पास कमेंट्स आ रहे हैं, कबूतर को सर्दी हो रहा है, नज़ला ज़ुकाम हो रहा है, छींक रहा है, नाक से पानी निकल रहा है, तो इसका क्या ट्रीटमेंट है, क्या है, प्लीज़ इसके ऊपर ज़रूर वीडियो बनाएं। तो आज मैं सबके रिक्वेस्ट पे ये वीडियो बना रहा हूँ। प्लीज़ रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरा चैनल पिजन टिप्स सुभाषिश को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ वो आपके फ़ोन पे पहुँच जाए। और सब्सक्रिप्शन यूट्यूब पे पूरा फ्री होता है, कोई पैसे नहीं लगते। तो टॉपिक ये है कि कबूतरों को जो नज़ला ज़ुकाम होता है, जो अभी बारिश का सीज़न चल रहा है, ये जो रेनी सीज़न है, इस टाइम पे कबूतर में ये प्रॉब्लम ज़्यादातर देखा जाता है। क्योंकि ये कहा जाता है कि नज़ला ज़ुकाम एक्चुअली ये एक तरीके का नज़ल इन्फेक्शन होता है कबूतरों को, मतलब सांस नाली का एक इन्फेक्शन होता है। अगर ठीक तरीके से इसको केयर नहीं करेंगे ये तो धीरे धीरे बढ़ता जाएगा और आगे फैलता भी जाता है, और ये बीमारी पूरे लॉफ्ट पे फैल जाता है। ये वीडियो मैं इमरजेंसी पे बना रहा हूँ, तो ये पहला मैं एक पार्ट 1 बना रहा हूँ, आगे पार्ट 2 भी बनाऊंगा। तो इस वीडियो पे मैं आपको एक नहीं दो फार्मूला बताऊंगा। प्लीज़ रिक्वेस्ट है ध्यान से वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। बरसात के सीज़न पे ये प्रॉब्लम ज़्यादातर देखा जाता है कि कबूतर छींकता है या खांसता है या नाक से पानी निकलता है। उसके बाद क्या होता है, ये नाक भी फूल जाता है, उससे पानी निकलता है, कबूतर आखिर में क्या होता है, दम घुट के मर जाता है। तो मैं आपको इसका एकदम सिंपल आसान सा फॉर्मूला बताऊंगा, एकदम सिंपल है, बहुत सस्ता है। और उससे पहले ये कहना चाहता हूँ कि बहुत सारे आपने वीडियोस पे देखे होंगे कि इस सब इन्फेक्शन पे एजिथ्रोमाइसिन, जैसे एजिकैम हो गया या एजिथ्रल, बहुत सारे कंपनी का नाम होता है, लेकिन मेन इसका फॉर्मूला या कंपोजिशन होता है एजिथ्रोमाइसिन। तो मैं कहूँगा प्लीज़ एजिथ्रोमाइसिन मत यूज़ किया करें, क्योंकि एक बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग ड्रग होता है, मतलब एक स्ट्रॉन्ग एंटीबायोटिक मेडिसिन है जो कबूतर को सूट नहीं करता या कबूतर ले नहीं पाता। ठीक है, मैंने करके भी देखा है। और उससे भी बड़ा प्रॉब्लम होता है कि अगर आप टुकड़ा करो वो बहुत हार्ड हो जाएगा, या फिर आप उस वो टैबलेट होता है, टैबलेट को अगर पीसना चाहो, टैबलेट सिरप दोनों भी मिलता है, सिरप बहुत चिपचिपा होता है, और टैबलेट भी आप पीसने की कोशिश करेंगे तो वो चिट ऐसे करता है, लेकिन वो आप दे नहीं पाते। तो उसकी जगह मैं आपको सिंपल सा फॉर्मूला बताता हूँ। पहला नंबर पे आता है एक फार्मूला, वो है मेरा 3 गोल्डन मेडिसिन फार्मूला। जी हाँ, आप कहोगे कि भाई आप हर चीज़ में बार बार 3 गोल्डन मेडिसिन बताते हो। भाई यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये फार्मूला ही कुछ ऐसा है बहुत ही सिंपल, बहुत सस्ता, आसानी से ह्यूमन मेडिकल स्टोर पे मिल भी जाता है, और बहुत सारी बीमारियों पे काम आता है। जैसे मैंने कहा था, कबूतर उल्टी कर रहा है या स्टोमक में इन्फेक्शन है, उसमें भी काम आएगा। या फिर थोड़ा पॉक्स भी निकला है दाना, फर्स्ट स्टेज में, एकदम फर्स्ट स्टेज में अगर ये मेडिसिन दी, इसी से भी क्योर हो जाता है। और इसमें स्पेशली इसमें ज़्यादा अच्छे से काम करता है। या फिर कट हो गया, वुंड हो गया, कहीं पे कट गया कबूतर का, ये घाव भी सुखाने पे मदद करता है। तो क्या है मेरा 3 गोल्डन मेडिसिन फार्मूला, आप ये चार्ट देख लीजिएगा। चार्ट में सिर्फ 3 मेडिसिन बताया। एक है एमोक्सिसिलिन, ये कोई भी मिलता है, जैसे मॉक्स होता है, एलमॉक्स होता है या एलमॉक्स, बहुत सारे कंपनी का होता है। दूसरे नंबर पे आता है मेट्रोजिल या फ्लैजिल, बहुत सारी जगह पे फ्लैजिल मिलता है, हमारे यहाँ पे कोलकाता वेस्ट बंगाल पे मेट्रोजिल मिलता है। तो फार्मूला आप देख लीजिए, मेट्रोनिडाजिल। और नीचे है पैरासीटामोल, क्योंकि इससे कभी कभार कबूतर को बुखार भी चढ़ता है। सिर्फ पैरासीटामोल बुखार के लिए नहीं होता, हल्का बॉडी पे अगर पेन रहता है उसको भी कम करता है। ठीक है, क्योंकि इस सब से बुखार भी उसको चढ़ जाता है, तो आपको देना है पैरासीटामोल। तो ये फार्मूला आप देख लीजिए, बहुत अच्छा फार्मूला है। इस फार्मूले को हमेशा कहता हूँ कि अच्छे से एयर टाइट डब्बे पे, मतलब किसी प्लास्टिक में ये पुड़िया बनाने के बाद इसको पैकिंग करके डब्बे पे रखिए, एयर टाइट डब्बे में, ताकि इसको हवा ना लगे। एक कबूतर का एक चुटकी, मैं फिर से कहता हूँ, अगर आपको चुटकी मुंह में देना नहीं आता, क्योंकि बहुत सारे आता है कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि उनको प्रैक्टिस नहीं, क्या नया कबूतर पाल रहे हैं, तो आप वो, जैसे मैंने पहले भी कहा था, एक कंटेनर छोटा सा कोई प्लास्टिक का डिब्बा लीजिए, उसमें वो मेडिसिन दे दीजिए। अगर कबूतर का नाक से बहुत पानी आ रहा है तो एक कॉटन का कपड़ा लेके नाक उसको पोंछ दीजिए। एक चुटकी की जगह चाहे तो 2 चुटकी आप दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। वो क्या कीजिएगा, वो 2 चुटकी आप एक कैप में डाल लीजिए, थोड़ा सा पानी लेके घोल लीजिए। और हमेशा से बीमार कबूतर के लिए छोटा 3 ml का सिरिंज या 2 ml का सिरिंज मिलता है, आपको ह्यूमन मेडिकल शॉप में मिल जाएंगे। उस 2 ml सिरिंज पे पानी घोल के उसको दिन में 2 टाइम आपको देना है, खाना खाने के बाद, मतलब आफ्टर फूड। दिन में 2 टाइम आप वो उसको दे दीजिए। उम्मीद करूंगा ठीक हो जाए। कम से कम 7 से 8 दिन नॉन स्टॉप, ब्रेक मत कीजिएगा। 1-2 दिन में ही आपको रिजल्ट मिलेंगे। लेकिन आप सोचोगे तो अभी कबूतर ठीक हो रहा है, लेकिन कभी कभार क्या होता है, वो जो नज़ला, मतलब नाक से जो पानी निकल रहा है, वो रेशे में बदल जाता है।
वो जो होता है ना वो रेशे में बदल जाता है, ऐसे टाइट टाइट हो जाता है, तो वो उससे भी उसका नाक जाम हो जाता है, दम घुट के मर जाता है। तो ये मेडिसिन उसका रेशे को ख़त्म करने पे, मतलब ये जो इन्फेक्शन है ख़त्म करने को हेल्प करेगा। ये आपको देना है, दे दीजिए 7 से 8 दिन, या फिर आप 10 दिन दीजिए, दिन में 2 टाइम, सुबह एक बार खाना खिलाने के बाद, शाम को खाना खिलाने के बाद। हो गया। अब प्रॉब्लम जो आ रहा है कि कभी कभार वो चीज़ में क्या होता है, कक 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 करके ऐसे आवाज़ आ रहा है। मैंने खुद कबूतर भी ठीक किया, एक सब्सक्राइबर की भी कबूतर मैंने ठीक किया, उसका वीडियो मैं पार्ट 2 में आपको दिखाऊंगा, ठीक है। इसमें नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो इमरजेंसी पे बना रहा हूँ। कक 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 करके ऐसे आवाज़ निकल रही है, या फिर पक पक ऐसे भी होता है। तब आपको क्या करना है, तब आपको मैं एक मेडिसिन बताऊँ, ध्यान से देखिएगा। ये देखिए नियोडॉक्स 4। अच्छा, ये सैंपल है, डेमो है, इसमें कोई मेडिसिन नहीं है। अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा है तो मैं आपको एक फ़ोटो दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखिए। ये है नियोमाइसिन एंड डॉक्सीसाइक्लिन सल्फेट। ये बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है, ज़्यादा महंगा नहीं है। अभी इसका प्राइस है 165 रुपीज़। 100 ग्राम का ये पाउच होता है, आपको डिस्काउंट से 120 से 125 रुपये पे आपको मिल जाएंगे। ये घर पे रखा करें, बारिश के सीज़न में ये बहुत ज़रूरी है। आगे ये मेडिसिन क्या क्या काम पे आता है, मैं ज़रूर इसके ऊपर वीडियो बनाऊँगा। ये मेडिसिन कैसे कट करने के बाद, देखिए कटा हुआ है, ऐसे नहीं रखना है। कट करने के बाद अच्छे से इसको पैकिंग, इसको गार्डर से या इसको स्टेपल करके मोड़ दीजिए। मोड़ने के बाद इसको अच्छे से पैकिंग करके किसी एयर टाइट डब्बे पे रखना है, क्योंकि मेडिसिन ख़राब नहीं होना चाहिए। कई बार क्या होता है, हमारा मेडिसिन गलत रखने की वजह से भी मेडिसिन ख़राब हो जाता है और कबूतर का कोई काम में नहीं आता। तो ये मेडिसिन वैसे रखना है। आप देना कितना है, आपको सिर्फ 1 चुटकी, वही जैसे मैंने कहा। अगर आपको ये मुंह में मत दीजिए, या आप कैप में घोल लीजिए, ऐसे डाल के थोड़ा पानी दीजिए, आपको इंस्टेंट घुल जाएगा, ठीक है। इंस्टेंट आपका घुल जाएगा। घोलने के बाद वही छोटा सा 2 या 3 ml के सिरिंज से दिन में 2 टाइम, मतलब 3 गोल्डन मेडिसिन आपने बंद कर दिया। उसका नज़ला जुकाम ठीक हो चुका है, अभी नहीं है, लेकिन ये कक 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 कर करके आवाज़ आ रहा है, तो आप ये मेडिसिन कंटिन्यू करें कम से कम 7 से 8 दिन तक, 7 to 8 डेज। देखिए, उम्मीद करूंगा आपका जो प्रॉब्लम है ये क्योर हो जाएगा। और घर पे कोशिश करें, जो विरकॉन स्प्रे पहले भी दिखा चुका, आगे भी दिखा रहा हूँ। देखिए, मैं कोई भी मेडिसिन या कंपनी को प्रमोट नहीं करता, उसके फॉर्मुलेशन को मैं प्रमोट करता हूँ। बाकी बहुत सारे मार्केट में डिसइंफेक्टेंट स्प्रे होते हैं, लेकिन ये विरकॉन स्प्रे का कोई जवाब नहीं। हर अच्छे से साफ करें और घर पे बीट मत रखें। बहुत सारे लोगों का देखा है कि घर ही साफ नहीं करते, महीने में एक बार। ये नज़ला जुकाम होने का सबसे बड़ा मेन रीज़न यही होता है, घर की सफाई ना करना। क्योंकि मेरे घर भी मैं साफ़ नहीं करता था, तो मेरे घर पे होता था। जब मैंने घर सफाई ठीक से करना स्टार्ट कर दिया और विरकॉन स्प्रे जब हफ्ते में एक बार करता हूँ, तो मेरे घर से ये प्रॉब्लम चला गया। आप कीजिए विरकॉन स्प्रे। 1 लीटर पानी का जो स्प्रे बॉटल होता है, 1 लीटर पानी पे आप इतना सा देना, ठीक है, 1 ग्राम या 2 ग्राम। अच्छे से स्प्रे कीजिएगा, फ्लोर पे कोने से स्प्रे कीजिएगा। उम्मीद करूंगा आपका ये जो प्रॉब्लम हो रहा है ठीक हो जाएगा। तो आगे इसका भी पार्ट 2 लाऊंगा, एकदम प्रॉपर दिखाऊंगा कुछ वीडियो के साथ। तो ये जैसे कहा इमरजेंसी बना रहा हूँ। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, और कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा भाई शेयर करें। जो भी आपके पिजन ग्रुप्स है, कबूतर पालने वाले जो भी है, प्लीज़ शेयर कीजिए। इस टाइम पे ये बहुत सारे लोगों का ये प्रॉब्लम हो रहा है, आप ये करें। आई होप आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो आता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।